इस लड़की की वीडियोस मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। बहुत पहले से देख रहा हूँ मैं इस लड़की की वीडियोस। तो मैंने इसकी प्रोफाइल चेक करी तो मुझे लगा कि इसके 8 या 10 मिलियन फॉलोअर्स तो पक्का हो गए होंगे। मैंने देखा यार इस लड़की के इतनी मेहनत करने के बाद भी सिर्फ 1 मिलियन फॉलोअर्स भी नहीं हुए। इनके तो बहुत कम फॉलोवर्स हैं, इनके तो ज्यादा फॉलोवर्स होने चाहिए।